ନମଃଶଭାଇ ଶୁଭ ସନ୍ଧ୍ୟା ଆଜିର ବନ୍ଦନା ସରସ୍ୱତୀ ମହାଭାଗୀ ବିବେକମଲୋଚନେ ବିଦ୍ୟାରୂପେ ବିଶାଳାକ୍ଷୀ ବିଦ୍ୟାଂ ଦେହି ନମସ୍ତୁତେ। ଧନ୍ୟବାଦ। ଧନ୍ୟବାଦ ଶୁଭଶ୍ରୀ ମ୍ୟାଡ଼ାମ। ବର୍ତ୍ତମାନ ନିରଞ୍ଜନ ଭାଇଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରିବି, ସେ ବିବେକବାଣୀ ପଠନ କରିବେ। ନିରଞ୍ଜନ ଭାଇ, ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦ ଲୋକ ସଂସଦ ବିଚାରଧାରା ଢେଙ୍କାନାଳ ଜିଲ୍ଲା ଶାଖା ତରଫରୁ ଆୟୋଜିତ ନବମ ଏହି ପାଠଚକ୍ରରେ ଉପସ୍ଥିତ ସମସ୍ତ ମାନ୍ୟଗଣ୍ୟ ବ୍ୟକ୍ତିମାନଙ୍କ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ ନିରଞ୍ଜନ ପ୍ରଣାମ। ଆଜିର ବିବେକବାଣୀ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଏହି କଥାଟିକୁ ବୁଝିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କର ଯେ ମଣିଷ ନିୟମ ଗଢ଼େ ନା ନିୟମ ମଣିଷକୁ ଗଢ଼େ, ମଣିଷ ଟଙ୍କା ସୃଷ୍ଟି କରେ ନା ଟଙ୍କା ମଣିଷକୁ ସୃଷ୍ଟି କରେ, ମଣିଷ ନାମ ଯଶ ଲାଭ କରେ ନା ନାମ ଯଶ ମଣିଷକୁ ଲାଭ କରେ। ପ୍ରଥମେ ମଣିଷ ହୁଅ ବନ୍ଧୁ, ତୁମେ ଦେଖିବ କେବଳ ଏତିକି ନୁହେଁ, ଅନ୍ୟ ସମସ୍ତ ବିଷୟ କିପରି ଆପଣା ଛାଏଁ ତୁମ ପଛେ ପଛେ ଅନୁସରଣ କରୁଛି। କୁକୁରମାନଙ୍କ ପରି ପରସ୍ପର ମଧ୍ୟରେ କଳହ ଗର୍ଜନ ଏହି ଘୃଣ୍ୟ ଈର୍ଷା ପରିତ୍ୟାଗ କର ଏବଂ ସଦୁଦ୍ଦେଶ୍ୟ ସଦୁପାୟ ସତ୍ସାହସ ଉପରେ ଦଣ୍ଡାୟମାନ ହୁଅ। ମନୁଷ୍ୟ ଜନ୍ମ ଲାଭ କରି ପଶ୍ଚାତରେ ଗୋଟିଏ କିଛି ଅଲିଭା ଦାଗ ରଖିଯାଅ। ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦ। ଧନ୍ୟବାଦ। ଧନ୍ୟବାଦ ନିରଞ୍ଜନ ଭାଇ। ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ ଆଜିର ସଭାରେ ଆମେ ସଭାପତି ରୂପେ ଯାହାଙ୍କୁ ପାଇଛୁ ସେ ହେଉଛନ୍ତି ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ବିପିନ ବିହାରୀ ଶତପଥୀ ମହୋଦୟ। ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ଶତପଥୀ ମହୋଦୟ ଢେଙ୍କାନାଳ ଜିଲ୍ଲା ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦ ଲୋକ ସଂସଦର ସମ୍ପାଦକ ରହିଛନ୍ତି ଏବଂ ଆଜୀବନ ସଦସ୍ୟ ମଧ୍ୟ। ସେ ଜଣେ ନିରଳସ ସ୍ୱାଭିମାନୀ ପୁରୁଷ ଯିଏକି ଢେଙ୍କାନାଳ ଜିଲ୍ଲାରେ ପ୍ରାୟ 35 ବର୍ଷ ଧରି ଶିକ୍ଷକତା କରିଆସିଛନ୍ତି। ସେ ଜଣେ ବିଦ୍ୱାନ, ଜଣେ ପଣ୍ଡିତ ଏବଂ ସବୁବେଳେ ଯାହାଙ୍କ ମୁଖରେ ଜଗନ୍ନାଥ ନାମ ନୀତି ରହିଥାଏ ସେ ହେଉଛନ୍ତି ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ବିପିନ ବିହାରୀ ଶତପଥୀ। ସେ ଢେଙ୍କାନାଳ ଜିଲ୍ଲାର ଓଡ଼ିଆ ଶିକ୍ଷା ସାଧନ କର୍ମୀ ଏବଂ ରାଜ୍ୟ ସ୍କାଉଟ୍ ଗାଇଡ଼ର ରାଜ୍ୟ ସାଧନ କର୍ମୀ, ଏକାଧାରାରେ ଜଣେ ସୁବକ୍ତା। ତାଙ୍କୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ସ୍ୱାଗତ କରିବି, ସଭାପତିତ୍ୱ ଆସନ ଅଳଙ୍କୃତ କରିବେ ଏବଂ ଆଜିର ମୁଖ୍ୟ ବକ୍ତାଙ୍କର ପରିଚୟ ପ୍ରଦାନ କରି ସଭା କାର୍ଯ୍ୟକୁ ଆଗେଇ ନେବେ। ମାନ୍ୟବର ଶ୍ରୀ ବିପିନ ବିହାରୀ ଶତପଥୀ ମହୋଦୟ। ଶ୍ରୀ କୃଷ୍ଣ ଗୋବିନ୍ଦ ହରେ ମୁରାରେ ହେ ନାଥ ନାରାୟଣ ବାସୁ ଦେବ ହେ ନାଥ ନାରାୟଣ ବାସୁ ଦେବ ହେ ନାଥ ନାରାୟଣ ବାସୁ ଦେବ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଭଗବାନଙ୍କର ବରେଣ୍ୟ ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦ ଲୋକ ସଂସଦର ବରେଣ୍ୟ ରାଜ୍ୟ ସଭାପତି ତଥା ସମସ୍ତ ଜିଲ୍ଲାର ସଭାପତି ମଣ୍ଡଳୀ, ପୂଜନୀୟ ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦ ଲୋକ ସଂସଦର ରାଜ୍ୟ ସମ୍ପାଦକ ତଥା ସମସ୍ତ ଜିଲ୍ଲାର ସମ୍ପାଦକ ମଣ୍ଡଳୀ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସଶ୍ରଦ୍ଧ ବିନମ୍ର ପ୍ରଣତି ଜଣାଇଛି। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଏବଂ ଏହି ନବମ ଇ ପାଠଚକ୍ରରେ ଯୋଗଦାନ କରିଥିବା ସମସ୍ତ ଗୁଣୀ ଜ୍ଞାନୀ ବିଦ୍ୱାନ କଦମ୍ବମାନଙ୍କର ଚରଣ ବନ୍ଦନ କରୁଛି। ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଅପାର କରୁଣାରୁ ଆମେ ନବମ ଇ ପାଠଚକ୍ରରେ ଅବତୀର୍ଣ୍ଣ ହୋଇଛେ। ଏ ପାଠଚକ୍ରକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପୁନଃ ପୁନଃ ସାଧୁ ସ୍ୱାଗତ। ଆମେ ଯାହାଙ୍କୁ ଆଜି ଆମର ବକ୍ତା ଭାବରେ ପାଇଛେ, ମୁଁ ତିନୋଟି କଥା ଏଥିରେ କହିବି। ବକ୍ତାଙ୍କର ପରିଚୟ ପ୍ରଦାନ, ବିଷୟବସ୍ତୁ ଏବଂ ଆମ ଅନୁଷ୍ଠାନ ବିଷୟରେ। ଆମର ଅନୁଷ୍ଠାନ ହେଉଛି ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦ ଲୋକ ସଂସଦ, ଯାହା ସମଗ୍ର ଓଡ଼ିଶାରେ ଏକ ବିବେକ ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦଙ୍କ ବିଚାରଧାରାକୁ ଆଦର୍ଶକୁ ପାଥେୟ କରି ଏକ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ସାମାଜିକ ସେବା ସଂଗଠନ ଭାବରେ ଆଗକୁ ଆଗକୁ ବଢ଼ି ଚାଲିଛି। ଏହାକୁ ଆଗକୁ ବଢ଼ାଇ ନେବା ପାଇଁ ଆମେ ସମସ୍ତେ ହାତକୁ ହାତ ମିଳାଇ, କାନ୍ଧକୁ କାନ୍ଧ ମିଳାଇ, ଛାତିକୁ ଛାତି ମିଳାଇ, ଭାଇର ଭାଇ ହୋଇ ଆଗେଇ ଚାଲିବା। ପରବର୍ତ୍ତୀ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ଆମେ ଯାହାଙ୍କୁ ଆଜି ବକ୍ତା ଭାବରେ ପାଇଛୁ ସେ ହେଉଛନ୍ତି ଆମ ଢେଙ୍କାନାଳ ଜିଲ୍ଲାର କାମାକ୍ଷାନଗର ନିବାସୀ ହେଲେ ମଧ୍ୟ ଢେଙ୍କାନାଳ ଜିଲ୍ଲାର ଜଣେ ଉଜ୍ଜ୍ୱଳ ପ୍ରତିଭା ଡକ୍ଟର ପ୍ରଫୁଲ୍ଲ କୁମାର ପାଣି ମହାଭାଗ। ତାଙ୍କୁ ମୁଁ ପ୍ରଥମେ
प्रणाम जनावी सश्रद्ध प्रणाम प्राणी महाभाग को से विश्वभारती विश्वविद्यालय शांति निकेतन रु स्नातकोत्तर उपाधि लाभ पर संबलपुर विश्वविद्यालय ज्योतिविहार रु पीएचडी करिसेंती जन अवसरप्राप्त ओडिया प्राध्यापक बा प्रोफेसर से जने बहुविध प्रतिभार अधिकारी अनेक गुड़िए प्रबंध कविता एवं गल्प से रचना करिसेंती प्रकाशित पुस्तक भितर होउची समालोचनार दिग्विजय गोपाल छोटराय दुईट समालोचना धर्मी पुस्तक एवं भोक तांकर एक क्षुद्र गल्प जहाँ कि समग्र ओडिशारे मध्ये परिचित एक सुंदर गल्प पुस्तक तांकर ए तीन दिन तले जुलाई 22 तारिख रे समाज खबर कागज रे तांकर गोटे संदर्भ बाहर थिला से संदर्भटी होउची जे मझिया पुओ कहार जोटा को से एभली भाव में उपस्थापन करथिले जे सरकारंकर गेल्हा पुओ जदि हेले बड़ बड़िया माने एवं दारिद्र सीमारेखा तले थिवा लोक माने मध्ये सरकारंकर गेल्हा पुओ ता मझिरे जो माने रही जाइचंती जो आमर ओडियार ढगढमाळी रे थिला बड़ पुओ बापर सान पुओ मार मझिया पुओ गाँ बाहर से ताकु सुंदर भाव उपस्थापना करचंती जहा कि अनेक पाठकीय श्रद्धा लाभ करची से निबंधटी तेणु जड़े कृति साहित्यविद जड़े समाज सेवक तथा कामाख्या नगर समाज पाठक मंचर से सभापति तंकर समग्र जीवन समाज सेवार समर्पित एवं मध्य साहित्य सेवा सहित समाज सेवारे से निजुकु उत्सर्गीकृत करिसेंती जेबे मु तंक सहित जोगाजोग कली से मत कहले सार गोटे नुआ विषय आम उपस्थापन करवा प्रस्ताव देले जे जदिबा आमर होची आम जिलापाई आम ऐतिह आम संस्कृति एवं आम ऐतिह आम संस्कृति भितर साहित्य मध्य जाऊँगी तेणु साहित्यर एक दिग उपर से आलोचना करने चाहिए जहाँ हूँ महामारी समय साहित्य एक दृष्टिपात आज प्रसंग हो महामारी समय साहित्य एक दृष्टिपात मुझ मानक दृष्टि आकर्षण करने को चाहे ए महामारी समय रे मुहरे तुंडई बांधी हाथ में सानिटाइजर बोली संगरोधरे रहुथिबा मनीष माने मनीष मनीष को चिन्ह पारु नहंती ए तुंडी बल रे मनीष मनीष से तो संपर्क रक्षा करिबा पई संपर्क रक्षा करिया पई सक्षम हे पारु नहंती जो समय रे से समय रे साहित्य भी चालीची किभली चालीची आपण विभिन्न पत्र पत्रिका खबर कागज मान कर देखुथिबे कविता बाहरुची प्रबंध बाहर छपा जाऊँगी एवं समाज मध्य तार एक गोपबंधु सत्यवादी बोली एक पत्रिका छपा अनेक खबर कागज अनेक पत्र पत्रिका साहित्य उपर बाहर तथा तो वेबिनार जरिया रे वर्चुअल मध्यम रे कवि माने कविता आसर करुचंती अनेक साहित्य संगठन ए महामारी समय रे साहित्य कृति को अपार काव्य संसार कविरेव प्रजापति ये अपार काव्य संसार संसार भितर कवि हूँ गोटे प्रजापति कवि हूँ एक ब्रह्मा कवितार नूतन सृष्टि को स्रष्टा भाव सृष्टि करें तेणु जो स्रष्टा माने सृष्टि को से माने वेबिनार मध्यम वर्चुअल जरिया पाठचक्र जरिया चलते लेखा प्रकाशित होनेक साहित्य संसद प्रति दैनिक साहित्य समारोह को आयोजन करशिगंधा गोटे तरुण प्रज्ञा भारती गोटे व्यासकवि साहित्य संसद गोटे अनेक जो मान नाम जा जो मान के महामारी समय मध्य साहित्य को आगे आगे नौ कविता गल्प एवं छोट छोट कहानी ता प्रकाशित होनु से एक विषय को नहीं आज आमर बरेण्य वक्ता डॉक्टर प्रफुल्ल कुमार पाणी महाभाग आपण मान निकट उपस्थापन करेंगे आमर समस्ते आपण मान सहृदयतार सहित ता ग्रहण करिवे बोली मोर आशा तेणु मुठी मोर वक्तव्य को सांग करी मु निमंत्रण करिवी आवाहन करिवी आह्वान करिवी पूज्य बरेण्य डॉक्टर प्रफुल्ल कुमार पाणी महाभाग को से तंकर वक्तव्य उपस्थापन करिवा पाई पूज्य पाणी महाभाग शुभ संध्या।
पावनी संध्यार आभासी पाठचक्र उपस्थित स्वामी विवेकानंद लोक संसद अरण्य राज्य सभापति संपादक महोदय ढेंकानाळ जिला संपादक पंडित विपिन बिहारी शतपथी महोदय श्रद्धेय संयोजक श्री सदानंद राउत बरेण्य ओडिशा साहित्य एकेडमी ढेंकानाळ जिला सदस्य एवं पाठ चक्र उपस्थित मोर वरिष्ठ भाई आईएएस प्रदीप विश्वाल महोदय एवं पाठ चक्र को विमंडित करथिबा विज्ञ प्राज्ञ ज्येष्ठ कनिष्ठ सारस्वत सुधी मंडली को मोर यथामान्य रखुची मोर कथा भल भाव शुभुची ना हाँ शुभ शुभ अच्छा मुठार कह चाहे स्वामी विवेकानंद लोक संसद ओडिशा रो 30 गोटी जिले में जो ई पाठ चक्र परिकल्पना करी एक अभिनंदनीय प्रयास सारस्वत बौद्धिक वातावरण सृष्टि करिवारो एक समुज्वल प्लाटफर्म आम कलिंग उत्कल ओडिशा को खोजिवार एक उपयुक्त मार्ग यही अवसर रे उक्त संसद चिंता नायक मानू मोर आंतरिक विनम्र प्रणाम मोर वक्तव्य रखा पूर्व युग पुरुष स्वामी विवेकानंद संपर्क में दि धाड़ी न कहले मोर आत्मा शांति पाइब ना तेणु मु भावुची मु बोधे विषय बाहर को जाऊ ना विश्वर विशिष्ट दार्शनिक मार्क्स मुलर कहते मत जदि किए प्रश्न करे मते जदि किए प्रश्न करे प्रथमे केऊ आकाश तले मनीष मनर विकास घटी ताहले मु भारत आड़ को अंगुली निर्देश कर आम देश से ही भारत वर्ष जो ठारे साधु संत मुनि ऋषि जन्म नहीं से मानक रचित वेद उपनिषद वेदांत रामायण महाभारत गीता भागवत शास्त्र पाठ करी पाश्चात्य पंडित माने एभली मंतव्य रखिछन्ति अखंड भारतर बुद्ध विवेकानंद अरविंद गांधी तथा मो राज्यर प्रिय गोपबंधु समग्र पृथ्वी को स्वकीय प्रतिभारे आलोक देखाइछन्ति स्वामी विवेकानंद विश्व धर्म सम्मेलन महासभारे उदात कंठरे भारतर सनातन हिंदू धर्मर सारत्व को अति प्राजल भाव बुझाई विश्व को गवाक्ष देखा विदेश मटी फेरला बेलूर मठ सन्निकट गंगा नदी तट एक सन्धार जड़े प्रिय शिष्य सहित भ्रमण करुवा अवस्था शिष्य पचारे कौतूहल वशत पचारे हे स्वामीजी आपण विदेश फेरी एत नीरव कहीं स्वामीजी उत्तर देते पाश्चात्य देशर भूमि वैश्विक दृष्टि दृढ़ और आर्थिक स्वच्छल मोर जन्मभूमि भारत रोग शोक और चित्तरे दुर्बल तेणु एठारे भाषण माजी करने अपेक्षा घर घर बुली युवगोष्ठी कान में दृढ़ संकल्प बोध और त्यागर मंत्र से मानू जाग्रत करने को पड़ब तेणु यही भाव विवेकानंद युवगोष्ठी को से समय चेतपारी स्वाधीनता प्रसंगे कही सतर्पे कह मु भारतवासी भारतवासी मोर भाई कह मूर्ख भारतवासी चंद्राल भारतवासी मोर भाई तुम्हें कटिमात्र वस्त्र आवृत हो सुधा सतर्पे डाकि कह भारतवासी मोर भाई भारतवासी मोर प्राण भारतर देवादेवी मोर ईश्वर भारतर समाज मोर शिशु सज्जा मोर जौवन पवन बार्धक्यर वाराणसी कह भाई भारत मूर्ति का मोर स्वर्ग भारतर कल्याण मोर कल्याण
आउ दिन राति कह ए गौरनाथ मते मनुष्य कर। भारतीय प्राण रे जातीयता सृष्टि करिया पई या थिला स्वामी विवेकानंद जादूकारी मोहन मंत्र। विवेकानंद को परे ए दुई थाडी कही भावुची मु शांति पाई पारली। एबे आमे आमर आलोचना प्रश्न को आसीबा। ता पूर्वरु साहित्य संपर्क रे साहित्य कौन संक्षिप्त दुई धाड़ी कहिबे। विश्व कवि रवींद्रनाथ मतले सहित शब्द रु साहित्य रो उत्पत्ति अतीत सहित वर्तमान रो ओ वर्तमान सहित भविष्य रो अंतरण जोग साधन ही साहित्य। अन्य मानक आखिरे पृथ्वी को देखिबा हेउची साहित्य। साहित्य हृदय स्पंदन को संप्रसारण करे। मनुष्यर अंध दृष्टि को दिव्यत्व प्रदान करी समाज गठन रे दिग्दर्शन वार्ता दिए। समग्र वसुधा को साहित्य दर्पण रे सामना करा जाए। साहित्य मानस लोकर प्रतिनिधि। समाज सचेतनता और व्यक्ति चेतनार संस्पर्श रे साहित्य रूपांतरित होता है। विश्व वैचित्र को कल्पना रस ने अनुरंजित कर सृष्टा साहित्य सृष्टि करते जुग जंत्रणार उपलब्धि साहित्य सृष्टि होता है। साहित्य हृदय गभीरतम अंतर्दृष्टि को सांत्वना एवं आवश्यक समय प्रेरणा जगह तेणु साहित्य बिना समाज बंध्या और समाज बिना साहित्य शेउंड कहले अत्युक्ति हो ना। आमर आलोच्य प्रसंगटी महामारी कालर साहित्य। प्रत्येक महामारी समय विश्वरे जिते जिते महामारी घटी जाइछि आमे केवल मृत्यु और विभीषिका सूचना पाइथाउ मात्र साहित्य रे आमे जीवन जीवार जीवन जंत्रणार प्रतिध्वनि सहित कलात्मक मूल्यबोध पाऊ से भारतीय साहित्य हेउ बा पाश्चात्य। अतीतर महामारी लक्ष लक्ष लोक प्राण पाई से महामारी छाड़ी देछि असुमारी बेदनार गाथा। पुरुषानुक्रमे मानव समाज ए विभीषिकार संघार लीला को मन पक आसी एक शंकाग्रस्त और भीतस्त जीवन कारण हूँ अदृश्य महामारी करोना राक्षसर कराल तांडव। संप्रति केवल एक प्रलय नुहे यह भूली नहला भली एक करुण विभीषिका। महामारी साहित्य ए विभीषिकामय समय को धरि रखिबारे निश्चित सहायक हेबो। आमको एठारे महामारी साहित्यर आलोचना परिप्रेक्षीरे ए संपर्कित विश्व महामारी को अनुधान करिबाकु पड़िबो। विश्वरे प्लेग महामारी 1346 मसीहारु आरंभ होई लहर परे लहर देई तांडव रचना करथिला। यूरोप महादेश महामारी 60 भाग लोक आक्रांत करी विभीषिका सृष्टि करथिला। विशेष करी इटाली अधिक प्रभावित होइथिला। सेही समय इटालियो माने मानसिक नियंत्रण हने बसिथिले ओ मृत्युमुखरु रक्षा पाइबाकु समस्त आशा छाड़ी देथिले। सेही महामारी समय इटालीर विख्यात लेखक जिओवानी बोकासिओंकु एहि दुर्दिन गभीर मर्माहत करथिला। प्रतिदिन कूढ़ कूढ़ सब मान को देखी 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 से डेकामेरन द डेकामेरन नाम पुस्तक रचना करद्र गल्पर समारोह पुस्तक रचित गल्पर चरित्र मान विपदर शिकुड़ी बंधा होते बिना आशंकर जीवन को उपभोग कर सूत्र पाई तत्कालीन समाज में यार प्रभाव जीवन रक्षाकारी औषध भाव अनेक जीवन रक्षा करी स्थितिवाद स्रष्टा भावे प्रख्यात लेखक आल्बर्ट कैमी दि प्लेग उपन्यास महामारी साहित्य एक कालजयी क्लासिक सृष्टि। अल्जेरिया सहर ने व्यापी प्लेग को नहीं ए उपन्यास सृष्टि। यही उपन्यास वार्ता थिला मृत्यु को बरण करने अपेक्षा मृत्यु सह संघर्ष करने को पसंद करने। दि प्लेग समग्र विश्व साहित्य रे एबे मध्यम एक प्रेरणादायी उपन्यास जहां सांप्रतिक संकट काल प्रणिधान योग्य। फरासी विप्लव प्रभाव चापमुक्त होगा
ब्रिटिश प्रोटेस्टेंट माने प्रचुर साहित्य सृष्टि करी मानसिक शक्ति प्रदान करुथिले। सिल्फिया पाठ को लिखित दि बेल्जा ग्राबियल ब्रेसियन को 100 इयर्स ऑफ सॉलिट्यूड एवं लव इन द टाइम ऑफ कॉलेरा प्रमुख बहुल बिक्री होइतबा पुस्तक। प्रथम विश्व युद्ध 1920 मसीह सही काल रे स्पैनिश फ्लू महामारी आतंक सृष्टि कर विश्वर 5 कोटी रु अधिक लोक जीवन नहीं जाइला। ये कथा को आपण माने समस्ते जानी एवं यही कलल तांडव विभीषिका समस्ते मन रखी। से दुर्दिन समय जो विख्यात लेखक माने से सृष्टि मध्यम जनसाधारण को सचेतन कर साहित्यर आस्वादन देते से वर्जिनिया वुल्फ जॉन ओहारा विलियम मैक्सवेल आदि प्रमुख साहित्य। महामारी समय भारतीय लेखक माने बेस उच्चकोटीर साहित्य सृष्टि करि पारिछन्ते। आमे बे भारतीय साहित्यिक मानक प्रश्न आसिक बसंत हईजा प्लेग इत्यादि महामारी तांडव अनुसार सृजनीर वेदना को अति चमत्कार भाव निर्वाह करिछन्ति भारतीय साहित्यिक मान। विश्वकवि रवीन्द्रनाथ टागोर पुरातन वृत्य नामक दीर्घ कविता माध्यम किपर एक वृत्य बसंत रोगग्रस्त मुनिवर सेवा करुला से सब वास्तव चित्र प्रति निखुण भाव वर्णना कर विश्वकवि। प्रसिद्ध हिंदी लेखक प्रेमचंद ईदगाह हईजारे मृत्युवरण कर पितृहरा 5 वर्ष शिशुर करुण कहानी चमत्कार भाव वर्णित। गणेश्वरनाथ रेणु राजेन्द्र सिंह बेदी मालालम लेखक शिव शंकर पिलाई को व्यतीत बहु प्रमुख भारतीय लेखक महामारी विभीषिका को नहीं साहित्य सृष्टि कर कमलाकांत त्रिपाठी पाही घर उपन्यास हईजा एवं प्लेग विरुद्ध संग्राम कर पृष्ठभूमि सन्निहित। अहमद अली ट्विलाइट इन दिल्ली टिमेरी मानानी दि फाइनल कांटाजियस सूर्यकांत त्रिपाठी बहुचर्चित निराला उपन्यास महामारी पृष्ठभूमि आधारित एक एक चमत्कार कालजयी सृष्टि। गणेश्वरनाथ रेणु का महिला अंचल उपन्यास महामारी सहित एक डाक्टर संघर्ष उपर दंडामा। मालयालम लेखक काकनंदन भासुरी उपन्यास बसंत करल रूप को रूपायित कर कन्नड़ लेखक अनाथ मूर्ति मास्टरपीस उपन्यास संस्कार महामारी प्लेग भयवता और सामाजिक अपक्षयता को दर्शाई। ओडिया भाषा साहित्यर प्रबाद पुरुष व्यासकवि फकीर मोहन सेनापति अनबद्य सृष्टि रेवती गल्पे चमत्कार सुंदर वर्णना छाड़ी जावती गल्पे हईजा महामारी समय जो मार्मिक करुण चित्र वर्णना कर पटातर ना रेवती गल्प समग्र भारतीय गल्प साहित्यर तथा विश्व पांडेमिक साहित्यर एक कालजयी सृष्टि। 2019 पर अदृश्य कोरोना भूताणु तांडव काल में सबुठ बेस प्रभावित होती मनीषर मानसिक स्थिति तेणु आम एवं महामारी कोरोना प्रसंग आलोकपात कर सर्वत्र हाकार विजन परिवेश मनीष मड़क जनता कर्फ्यू लॉकडाउन शटडाउन आइसोलेशन क्वारंटाइन कंटेनमेंट इत्यादि शब्द बहुल व्यवहार दीर्घ अवधि सामाजिक दूरता संगरोध बास असह्य एवं पीड़ादायक होइछे विज्ञान जुगर मनीष पक्ष निसंग और अवसाद रु मुकलिबा पाई कि गणमाध्यम सहारा ने तो किए अधन समय काट जो मान सृजन शक्ति अच्छी से मैंने समय को अपूर्व सुजोग भावी सृजन प्राण को सफल कर संवादपत्र साहित्य पत्रिका सोशल मीडिया माध्यम गल्प कविता प्रबंध उपन्यास बहु जिनस प्रकाश पाई साहित्य गठन विकास सहित
साहित्य पठन विकास घटी चली पैंडेमिक टाइम पाठक प्राण रे सकारात्मक भावना सचेतनता सहित बंचिवार आशा संचार होई कोरोना महामारी विभीषिका समय समाज को सारस्वत भावना रे बांधि रखी अवसाद और निसंग भाव दूर करिवारे लेखक टीए कोरोना योद्धा भाव काम कर साहित्यिक मान को सृजनी शक्ति थिबा लेखक मान को कोरोना योद्धा भाव अन्यान्य योद्धा भली सम्मान देउछि। कोरोना काल विशेषत्व यह महामारी काल में केवल साहित्यिक मान लिखुना डाक्टर इंजीनियर आईटी प्रोफेसर आईएएस अधिकारी ये जमी आम गहन उपस्थित अच्छा आईएएस प्रदीप विश्वाल ओडिशा सरकार वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी से मध्य सुंदर इंग्राजी कविता रचना करिसिंदे मु परवर्ती पर्यायर से प्रसंग को आसी एवं गृहिणी माने मध्य जे माने कोरोना तांडव को प्रत्येक मुकाबला करिसिंदे से माने मध्य बहु कविता चित्र कल्प तथा तथ्यमूलक प्रबंध रचना करी साहित्य भंडार को समृद्ध करिसिंदे। दिल्ली रो जड़े प्रसिद्ध डाक्टर डाक्टर महेश्वर प्रसाद चौरासिया जस्ट स्विच ऑफ कोरोना नाम एक उपन्यास निकट प्रकाशित डॉक्टर कुमार श्याम पैंडेमिक फ्लॉट उपन्यास दुई मास भीतरे 3000 कॉपी बिक्री होई सारी एवं एई बहुटी पैंडेमिक टाइम रे बहु चर्चित होई बंगालोर रो 16 वर्षीय कनिष्ठ लेखक यश तिवारी अन कोविड 19 एवं पैंडेमिक 2020 दुईटी पुस्तक पेंगुइन पब्लिशर द्वारा प्रकाशित और बेस जनादृत हो बंगलार अवंतिका घोष जनता कर्फ्यू और बिलियंस अंडर लॉकडाउन एवं अमिताभ घोष द्वारा गन आइलैंड कोरोना काल में प्रकाशित चर्चित उपन्यास से राजेन्द्र प्रसाद सिंह कोरोना भाईरस एक परिचय कोरोना भाईरस एक परिचय सिद्धार्थ गिगु लव इन द टाइम अफ क्वारंटाइन और पेन एंड पैंडेमिक केकी दारवाल मेमोरी मंदिरा बेदी हापी फॉर नो रीजन इत्यादि पुस्तक यही समय प्रकाश पाई सारी कोरोना काल में पाठक मान को आप्लुत अनेक भारतीय लेखक पुस्तक प्रकाश अपेक्षार अच्छे विख्यात उर्दू कवि राहत इंदोरी जीवन अंतिम सर्जारे जीवन अंतिम सर्जारे बहु कोरोना कविता लेखि लोक मान को सचेतन कर कही रखुची समय सब कवि मान को लेखक मान को ये आलोचना को आने संभव नुहे कारण बही सब प्रकाश अपेक्षार अच्छी जी संभव एवं मुझे एवं यह शेष नुहे आरंभ मात्र एबे आमे आम प्रिय ओडिया भाषा साहित्य को आसवा महामारी साहित्य कथा उठिला बेले ओडिया साहित्यर अवदान जे किछि कम नुहे आम को गर्वर सह कहिबाकु पड़ी ओडिया साहित्य उपरे दृष्टिनिबद्ध करिबाकु हेले प्रथम लहर ठारु आरंभ करि वर्तमान द्वितीय लहर पर्यंत आम को अनुभव करिबाकु पड़िबो। एहि समय रे बहु कविता किछि गल्प किछि प्रबंध केतोटी हाथ गणती उपन्यास रचना प्रचलित होनेक पुस्तक प्रकाश अपेक्षार सामाजिक गणमाध्यम जरिया बहु प्रवीण तरुण और नवीन लेखक कोरोना महामारी तांडवर विभीषिका संपर्क लेखा पोस्ट करोना महामारी तांडवर विभीषिका संपर्क बहु लेखा से पोस्ट कर यही समय प्रकाशित केतक सृष्टि आलोचना आम एठाने रखा प्रसिद्ध उपन्यासिक प्रतिभा राय कोरोना संपर्कित केतो गोटे आलोचना संवाद पत्र पृष्ठ प्रकाशित कोविड 19 रा विपर्य संपर्क में अनेक सकारात्मक लेखा प्रकाश पाई से मध्यरे विभूति पटनायक रजनी महंती तरुण साहू गायत्री सराफ इति सामंत इत्यादि अन्यतम
କରୋନା ମହାମାରୀର ବିଭୀଷିକାକୁ ନେଇ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାରେ ଏକ ସୁନ୍ଦର ଉପନ୍ୟାସ ରଚିତ ହୋଇଛି ଏବଂ ସୁନ୍ଦର ଗଳ୍ପ ସଂକଳନ ପ୍ରକାଶ ପାଇଛି। ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟର ସ୍ୱନାମଧନ୍ୟ କାଳ୍ପିକ ମାନଙ୍କୁ ନେଇ ଏହି ପୁସ୍ତକ ପ୍ରକାଶିତ ସଂକଳନ ଆଚ୍ଛା ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟର ସ୍ୱନାମଧନ୍ୟ କାଳ୍ପିକ ମାନଙ୍କୁ ନେଇ ଏହି ପୁସ୍ତକ ପ୍ରକାଶିତ ସଂକଳନରେ ମୋଟ 24 ଗୋଟି ଗଳ୍ପ ସ୍ଥାନ ପାଇଛି। ଏହି କାଳ୍ପିକ ମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ ବିଶ୍ୱଭାରତୀର ଶାନ୍ତିନିକେତନ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର ଅବସ୍ଥାପିତ କୈଳାସ ପଟ୍ଟନାୟକ, ଅନ୍ୟମାନେ ହେଲେ ଦାସ ବେନହୁର, ଦେବବ୍ରତ ବଦନ ରାୟ, ଡକ୍ଟର ବିଅନ୍ତ ପ୍ରଜ୍ଞା ତ୍ରିପାଠୀ, ଭୀମ କୃଷ୍ଟି, ମନୁ ଦାସ ଇତ୍ୟାଦି ଅନ୍ୟତମ। କରୋନା ସାହିତ୍ୟର ଏଇ ଗପ ପୁସ୍ତକ ଏକ ମାଇଲ ଖୁଣ୍ଟ। ଏଇ ସଂକଳନରେ ସ୍ଥାନିତ ପ୍ରତିଟି ଗଳ୍ପରେ କରୋନା କାଳର ହାହୁତାଶ, ବାସ୍ତବତା ଓ ବେଦରାକ୍ତ ପରିବେଶର କଥା ପ୍ରତିଫଳିତ। ପ୍ରଖ୍ୟାତ ପ୍ରାବନ୍ଧିକ ଡକ୍ଟର ବେଣୁମାଧବ ପାଢୀ କହିଛନ୍ତି, ବର୍ତ୍ତମାନ କରୋନା ଆଜି ଆମ ଦୈନନ୍ଦିନ ଜୀବନରେ ଆଙ୍ଗିକ ଭାବେ ଯେତିକି ପ୍ରଭାବିତ, ସେହି ଅନୁସାରେ ଆମର କଳ୍ପନାର ଦୃଶ୍ୟପଟକୁ ମଧ୍ୟ ସେହି ଅନୁପାତରେ ପ୍ରଭାବିତ କରିଛି। ଉଦାହରଣ ସ୍ୱରୂପ ସାମ୍ପ୍ରତିକ କାଳର ଆଗଧାଡ଼ିର ଓଡ଼ିଆ ଉପନ୍ୟାସିକା ଅଧ୍ୟାପିକା ଡକ୍ଟର ପ୍ରଜ୍ଞା ପ୍ରବର୍ତ୍ତିକା ଦାସଙ୍କର ଉପନ୍ୟାସ ଅଣନାୟକ ଏବେ ପ୍ରକାଶ ପାଇଛି। ଏହି ଉପନ୍ୟାସରେ ମଣିଷର ଉଚ୍ଚାକାଂକ୍ଷା ଓ ମାନବୀୟ ମୂଲ୍ୟବୋଧ ମଧ୍ୟରେ ସଂଗଠିତ ଉତ୍ତରଣ ଓ ଅବରୋହଣ କଥା କୁହାଯାଇଛି। ମହାମାରୀ ମହାବିପତ୍ତି ଶିଖେଇ ଦେଇଛି ସ୍ନେହ ପ୍ରେମ ଭଲ ପାଇବା ଆଗରେ ଅହଂକାର ଗର୍ବ କ୍ଷଣସ୍ଥାୟୀ। ଏହି ଉପନ୍ୟାସରୁ ଶିକ୍ଷା ମିଳିଥାଏ, ନିଜେ କଷ୍ଟ ସହ୍ୟ କର, ଅନ୍ୟ ମୁହଁରେ ହସ ଫୁଟାଅ। ମୃତ୍ୟୁ ଓ ମିଳନ ମଧ୍ୟରେ ଉପନ୍ୟାସର ଜବନିକା ପଡିଛି। ଏବେ ଆମ ଗହଣରେ ଉପସ୍ଥିତ ବରିଷ୍ଠ IAS ଅଫିସର ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ପ୍ରଦୀପ କୁମାର ବିଶ୍ୱାଳ ଇଂରାଜୀରେ 2 ଗୋଟି କବିତା ରଚନା କରିଛନ୍ତି ଏ କରୋନାକୁ ନେଇ। କବିତାର ନାମ ହଉଛି ଇଟ୍ ଇଜ୍ ବ୍ୟାକ୍ ଏଗେନ୍, ଆଉ ଗୋଟିଏ କବିତା ହଉଛି ଲାଇଫ୍ ଇଜ୍ ଇନ୍ କୁମାଟର୍ସ। କବି ଅତି ମାର୍ମିକ ଭାବରେ, ଅତି କରୁଣ ଭାବରେ, ଅତି ବାସ୍ତବ ଭାବରେ କରୋନାର ଭୀତି, କରୋନାର ଭୟାବହତା ଏବଂ ଜୀବନ କିପରି ଅଞ୍ଜୁରୀବଦ୍ଧ ହାହୁତା ସମୟ, ସେ ସବୁକୁ ଅତି ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ବିଭିନ୍ନ ଫିମିଲ ମାଧ୍ୟମରେ, ବିଭିନ୍ନ ରୂପକଳ୍ପ ମାଧ୍ୟମରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଉପସ୍ଥିତ ମୋର ବରେଣ୍ୟ ପ୍ରତିଭାଙ୍କୁ ନମସ୍କାର, କୃତାଞ୍ଜଳି, କୃତଜ୍ଞତା ଜ୍ଞାପନ କରୁଛି। ଏଇ କରୋନା ମହାମାରୀ କାଳରେ ଆଉ ଯେଉଁ କବିତା ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି ବେଶ ପ୍ରଭାବଶାଳୀ ମଧ୍ୟ। କବିଟି ମାନସିକ ଯନ୍ତ୍ରଣା, ଧ୍ୱଂସ, ବିଘଟନ, ସଂଘାତ, ଆଶା, ନିରାଶ ଭିତରେ ତାର ଲେଖନୀକୁ ତୀବ୍ର କରିଛି। ସାମାଜିକ ଗଣମାଧ୍ୟମରେ ପ୍ରତିଦିନ ଶହ ଶହ କବିତା ପୋଷ୍ଟ ହେଉଛି। ଆମେ ଏଠାରେ କବିତା ସମ୍ପର୍କିତ ଆଲୋଚନାର ସମ୍ୟକ ସୂଚନା ପ୍ରଦାନ କରୁଛୁ। କରୋନାର ଅନୁଭବ ମଣିଷର ମୁଖା ଖୋଲି ଦେଇଛି, ସମସ୍ତଙ୍କ ଆବରଣ ହୋଇଯାଇଛି ବିବର୍ଣ୍ଣ, ମନରେ ଘଟିଛି ସଙ୍କଟ। ଆଜି ସମୟ ଖୋଜୁଛି ହଜି ଯାଇଥିବା ମଣିଷ ମାନଙ୍କୁ। କରୋନାର ଆକ୍ରାନ୍ତରେ ଛଟପଟ ହେଉଥିବା ଆଜିର ମଣିଷ ତାର ମାନସିକ ସ୍ଥିତିରୁ ପଳାୟନ ପନ୍ଥୀ ନା ମୃତ୍ୟୁକୁ ଚୁମ୍ବନ ଅପେକ୍ଷା କରିବ, ନା ଏକ ସବୁଜ ସୁନ୍ଦର ପୃଥିବୀର ସ୍ୱପ୍ନ ଦେଖିବ, ଏହି ପ୍ରତିଧ୍ୱନି ପ୍ରଦୀପ କୁମାର ବେହୁରାଙ୍କ କରୋନା କବିତା ସମ୍ପାଦିତ ପୁସ୍ତକରେ ସଙ୍କଟକୁ ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱକୁ ଖୋଜିଛନ୍ତି। ପ୍ରଶାସକ ଧନଞ୍ଜୟ ସ୍ୱାଇଁଙ୍କ କବିତା ସଂକଳନ କରୋନା ଶତକ ଓ ଲକଡାଉନ କବିତା ପୁସ୍ତକରେ ପ୍ରକାଶିତ କବିତା ଗୁଡିକରେ କରୋନା ସମୟର ଚିତ୍ର ଅତି ଜୀବନ୍ତ ହୋଇଛି। କବି ସାଗର କୁମାର ପରିଡ଼ାଙ୍କ କରୋନା କାଳର ଦୁଃଖ ପୁସ୍ତକରେ ମଙ୍ଗଳ ଗ୍ରହକୁ ଯାନ ପଠାଉଥିବା ବିଜ୍ଞାନୀ ମଣିଷ କରୋନା ଭୂତାଣୁ ଭୟରେ କିଭଳି ଗୃହ କୋଣରେ ଆତ୍ମଗୋପନ କରିଛି ତା ପ୍ରଚଣ୍ଡ ଅସହାୟତା ପ୍ରକାଶ ପାଇଛି ଏଇ ରଚନା। ଡକ୍ଟର
प्रियम्बो दादा सामलंक दिए दिए मते टिके कल्पना दियो मते टिके कल्पना पुस्तक रे करोना परवर्ती पृथ्वी रा संभावना को कल्पना र तुली रे बेस वर्णन करिछ निसर्ग जीवन धारा कविता संकलन रे विश्व रा करोना परवर्ती सृष्टि रा अमृत को आस्वादन पाई आशा करिछंती सद्य प्रकाशित अभय कुमार दास करुणा काया पुस्तक दरद ओ आवेगर दस्तावेज कहले अत्युक्ति हेबो ना करोना महामारी ओडिया साहित्य पाई बरदान पूर्वापेक्षा वर्तमान जुवपीढ़ी ठारु आरंभ करी वयस्क पर्यंत पढ़िबारे तथा लिखिबारे अधिक स्फुरा रखुछंती आदित्य भारत प्रकाशन पक्षरु एबे एबे 2 कोटी पुस्तक प्रकाशित एक शत ओडिया प्रबंध को नहीं विभीषिकामय करोना पुस्तक एवं क्षुद्रगल्प पुस्तक मास्क प्रकाश पाई भारतीय प्रशासनिक अधिकारी सिद्धार्थ शंकर स्वाई करोना महामारी मध्य कविता लिखि जनता मन में आशा संचार कर मानविकता आगे करोना महामारी परास्त हो बोली तांको कविता गुड़ी करे वार्ता दे जनसाधारण मनोबल बढ़ाई करोनार प्रभाव साधारण लोक को कवि कर तुंडरु करोनार लोक कविता गाई चोराली कृषक बाटोई भाई द्वारा सचेतनता सृष्टि करोना आज लोक साहित्य हो जाए कवि इंजीनियर सुभ्रांशु बेहरा से पेशार जन इंजीनियर अति सुंदर कविता लिखी फकीर मोहन गल्प रेवती चरित्र तथा हईजा महामारी को सामने रखी लो रिमी लो निया लो चुली नाम कविता किए लिखी कवितार चरित्र रिमी सारा परिवार करोना मृत्युवरण कर सत्य घटना पर आधारित आत्म सीतु दुख ने विलाप कर रेवती बुढ़ी माँ पर बाउली उठी कविता बेस हृदयस्पर्शी तथा समय बोझ से करोनार लक्षण स्वास्थ्य निर्देशावली सरकारी नीति नियम तथा व्यक्तिगत स्तर में श्रृंखलित होवार बार्ता को समाहित कर एक भिन्न स्वादर गीत कविता करोनार गीत करोना लहर कवित करोना काल सामाजिक जीवन व्यक्ति व्यस्तता असहायता घर बाहर तथा घर भितर किसी कविता कथा को व्यंग मध्यम प्रकाश कर करोना काल रे साहित्य प्रसंग रे कुंज विहारी साहू कहते साहित्य चर्चा एवं साहित्य सृजन एकमात्र माध्यम सोशल मीडिया अनेक गुड़िए बही पढ़वार सुजोग लेखा को आवरी नहीं मानसिक भारक्रांत ओहरी सृजनशीलत मन दे भरपूर आनंद उठा पारिवारिक संपर्क को माजी रुचिशील साहित्य भितर मनोनिवेश करी सांप्रतिक मानसिक दुश्चिंतारु दूरे रहुछि सतरे करोनार द्वितीय लहर भयानक हेले भी मो साहित्य साधना को विपुल भाव में मर्यादावंत लेखक एठारे करोनार भयावहता परिवर्ते करोना को आदरी नहीं करोना तांक पई बरदान साजिछि सत मध्य वास्तविकता मध्य प्राध्यापिका डॉक्टर तना महंती कहती करोना समय पारिवारिक और सामाजिक जीवन को अधिक क्रियाशील करने को प्रत्येक को सृजनशील होगा पड़ो प्रत्येक को सृजनशील होगा पड़ो लक्षाधिक पत्र सूचना कार्यालय अतिरिक्त महानिर्देशक भि अनन्नी चमी कहते रचनात्मक कार्य मध्यम आम्भे मैंने वर्तमान स्थितर व्यवहार में परिवर्तन आनी पारिबा एवं निजर सृजनशीलता प्रकाश कले निजे शांत रही अन्य को शांति प्रदान कर सकारात्मक भावना जाग्रत कर सहित प्रेरणा पाई करोना महामारी समय संप्रति समाज में सृष्टि होता दुस्थिति को सृजनात्मक भाव में मुकबिला करें मानसिक अवसाद मुक्ति मिली था केवल अलसुआ बस पृथ्वी समस्या विषय चिंताग्रस्त हो भयभीत हेले किसी लाभ ना महामारी क्षणस्थायी किंतु साहित्य चिरस्थायी अतीत आम किपरि विभिन्न दुख समय को अतिक्रम कर विपद को सामना करवल समय साहित्य कह
ତେଣୁ ସାହିତ୍ୟ ସେହି ଦର୍ପଣ ଯେଉଁଥିରେ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ବର୍ତ୍ତମାନରେ ଥାଇ ଅତୀତକୁ ଦେଖୁ ଏବଂ ଭବିଷ୍ୟତ ପାଇଁ ଆଶାର ବୀଜ ବପନ କରୁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ମୋର ବକ୍ତବ୍ୟ ଶେଷ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ବିନମ୍ର ସହକାରେ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ ବିନମ୍ରତା ସହକାରେ ନିବେଦନ କରୁଛି, ଏଇ କରୋନା କାଳରେ ମୁଁ କହିଲେ ବୋଧହୁଏ ଭଲ ଲାଗୁନି, ଏଇ ଅଧୀନ 10-15 ଗୋଟି କବିତା ମନେ କରିଛି। କୁହନ୍ତୁ ଶୁଭୁଛି ନା ନାହିଁ? ଶୁଭୁଛି କି? ମୁଁ କିଛି ଅଧିକା ସମୟ ନଉଛି କି? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ଠିକ ଅଛି, ଚାଲନ୍ତୁ, ସମୟ ଆମର 50 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅଛି। ଏଇ କରୋନା କାଳରେ 50 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଚାଲନ୍ତୁ। ଏଇ କରୋନା କାଳରେ ମୋ ଦ୍ୱାରା ରଚିତ 15-16 ଗୋଟି କବିତା ପ୍ରକାଶିତ ହୋଇଛି ବିଭିନ୍ନ ଖବରକାଗଜ ପୃଷ୍ଠାରେ, ପତ୍ର ପତ୍ରିକାରେ। ଗୋଟିଏ କବିତା ଭାରତର ବୃହତ୍ତମ ଲିଟରାରୀ ଆପ୍ ବାଙ୍ଗାଲୋରରୁ ସେ ତାର ଅଫିସ ହେଡ୍ ଅଫିସ ପ୍ରତିଲିପିରେ ପ୍ରକାଶିତ ହୋଇଥିଲା। କରୋନାର ପ୍ରଥମ ଲହର ସମୟରେ 2020 ମାର୍ଚ୍ଚ ମାସରେ ଏ କବିତାଟି ପ୍ରକାଶ ପାଇଥିଲା। ଏ କବିତାଟିର ନାମ ମୁଁ ଦେଇଥିଲି ନ ହେଉ କରୋନା ମରଣ, ଏବଂ ଏଇ କବିତାଟିକୁ 5000ରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ପାଠକ ପଢି ମତାମତ ଦେଇଥିଲେ, ଏବଂ ଏଇ କବିତାକୁ ବହୁ ପ୍ରଶାସନିକ ଅଧିକାରୀ ମଧ୍ୟ ପସନ୍ଦ କରି ଏବଂ ମତେ ପ୍ରେରଣା ଦେଇଥିଲେ ଯେ ଆପଣ ଏ କବିତାକୁ ବହୁ ଜାଗାକୁ ଫରୱାର୍ଡ କରନ୍ତୁ। ତେଣୁ ଆପଣମାନେ ଯଦି ସମ୍ମତି ପ୍ରଦାନ କରିବେ ଏଇ କବିତାକୁ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ ଆବୃତ୍ତି କରିପାରେ, ଆପଣମାନଙ୍କର ସମ୍ମତି ଚାହୁଁଛି। ବିପିନ ବାବୁ କୁହନ୍ତୁ, ପଢନ୍ତୁ, ଆଉ 6 ମିନିଟ୍ ଆମ ହାତରେ ଅଛି, ପଢନ୍ତୁ। ମୁଁ 2 ମିନିଟ୍ ଭିତରେ ସାରି ଦେଉଛି, 2 ମିନିଟ୍ ଭିତରେ ସାରି ଦେଉଛି। କବିତାର ଶୀର୍ଷକ ଥିଲା ନ ହେଉ କରୋନା ମରଣ, ନ ହେଉ କରୋନା ମରଣ। କରୋନାରେ ଯଦି ମରଣ ହୋଇବ ପ୍ରାଣ ଛାଡି ଗଲେ ପିଣ୍ଡ, ଆଉ ଲୋଡ଼ା ନାହିଁ ପକେଇ ସବାରି ବାଉଁଶ କାଠ 6 ଖଣ୍ଡ, ଶବ ଗୋଟା ସାରା ଆବରଣ ଥିବ ପଲିଥିନ ଜରି ଖୋଳ, ଧଳା ନବବସ୍ତ୍ର ଢଙ୍କା ତ ନଥିବ, ନଥିବ ଫୁଲର ମାଳ, ସଖା ସହୋଦର ବନ୍ଧୁ ପରିଜନ ନଥିବେ ପାଖରେ କେହି, ସାଇ ପଡ଼ିଶାର ନଥିବ କହଳି, ତାଲାବନ୍ଦୀ ଘରେ ରହି ମଡ଼ା ନାକ କାନେ ଉଠ ପାଟି ମୁହେଁ, ବନ୍ଧା ଯାଇଥିବ ତୁଣ୍ଡି ତୁଳାର କିଏ ବା ଦରକାର ଅଛି, ଦେବାକୁ ନାକକୁ ଚୁମ୍ତି ଛୁଟି ବନିଶୁଅ ଘରକୁ ତୁମର, ଅନ୍ତରେ ରଖି ଯନ୍ତ୍ରଣା ମାଲ୍ୟାର୍ପଣ ପର୍ବ କଟକ ହେବ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ସମବେଦନା, ମାଲ ଭାଇ ଆଉ କିଲୋଡ଼ା ବଢିବେ ପକେଇ ସରକାରୀ ଗାଡି, ରାମ ନାମ ସତ୍ୟ ହରି ନାମ ସତ୍ୟ ନବିଞ୍ଚି ଖଇ କବୁଡ଼ି, ଅହିଓ ଡେଙ୍ଗୁରା ବାଜିବନି ଆଉ ସଭାଧାର ଆଗେ ଆଗେ ସାଇରଣ ବାଜି, ହୁସିଆର କରି ମଡ଼ା ପୋଡି ଦେବେ ବେଗେ, ଶବ ପରେ ପଡି ଚେତା ବୁଡି ବୁଡି ନଥିବ ପତ୍ନୀର ହକ, ଶବ ପରେ ପଡି ଚେତା ବୁଡି ବୁଡି ନଥିବ ପତ୍ନୀର ହକ, ଶବ ହୋଇଗଲା ସରକାରୀ ମଡ଼ା ଖାଇରେ ଦହିଘର, ଲୋଡ଼ା ନାହିଁ ଆଉ ମଶାଣି ପୋଷଣ, ପୁଅ ହୋଇ ଏକ ମୁହାଁ ମୋଡ଼ା ମୋଡ଼ି ହୋଇ ପାଳର ବହିଆ, ବାପ ମୁହେଁ ଦେବ ନିଆଁ, ତେଣୁ କାହିଁ ପାଇଁ ଏତେ ସବି ହେବା ବେଳୁ ହେବା ସାବଧାନ, କରୋନାକୁ ଜୟ କରିବା ସଭିଏ ଆଇନ କରି ପାଳନ, ଏ ମହିମଣ୍ଡଳୀ ଭାରତ ସଂସ୍କୃତି ପ୍ରାଚୀନ ଆହୁ ମହାନ, ନଡ଼ଡି କରୋନା ସଚେତନ ରହି ସଙ୍ଗରୋଧ ଯୋଗ ଧ୍ୟାନ, ବିଶ୍ୱ ଜନତା ଗ୍ରହଣ କରିଛି ହାତ ଯୋଡ଼ି ନମସ୍କାର, କରୋନା ଭୟରେ କରମର୍ଦ୍ଦନକୁ କରିଛି ସେ ପରିହାର, ମୁହେଁ ମାସ୍କ ପିନ୍ଧି ବାହାରକୁ ଯିବା ପଡ଼ିଲେ ଜରୁରୀ କାମ, ଦୂରତାରେ ରହି ଶୃଙ୍ଖଳାକୁ ମାନି ବୁଦ୍ଧିକୁ ନ କରିବା, ମୁଁ ନିଜର ସୁରକ୍ଷା ଦେଶର ସୁରକ୍ଷା ରହିଛି ଆମରି ହାତେ, ଜାଣୁ ଜାଣୁ ଯଦି ଅମାନିଆ ହେବା ପଡ଼ିବା କରୋନା ହାତେ,
ପଢିବା କର ଉଣା ଖାତେ ଧନ୍ୟବାଦ ଧନ୍ୟବାଦ ଏ ପାଠଚକ୍ରର ଏ ଆଭାସୀ ପାଠଚକ୍ରର ସଭାପତି ମହୋଦୟ ଏବଂ ଉପସ୍ଥିତ ରାଜ୍ୟସ୍ତରୀୟ ଏବଂ ଉପସ୍ଥିତ ମୋର ବିଜ୍ଞ ପ୍ରାଜ୍ଞ ଶ୍ରୋତା ଶ୍ରୋତିଜନ ମଣ୍ଡଳୀ ମୁଁ ଏହି କହିବାର ସୁଯୋଗ ପାଇଛି ସେଥିପାଇଁ ଏଇ ବିବେକାନନ୍ଦ ଲୋକ ସଂସଦ ନିକଟରେ ଗଭୀର କୃତଜ୍ଞତା ପ୍ରକାଶ କରୁଛି ଏଠାରେ କହି ରଖେ ଢେଙ୍କାନାଳ ଲୋକ ସଂସଦ ସଭାପତି ମହୋଦୟ ମୋ ବିଷୟରେ ଯାହା କହିଲେ ବୋଧହୁଏ ସେ ସବୁ ମୋ ପାଇଁ ବହୁତ ହେଇଗଲା ମୋର ପ୍ରକାଶ କରୁଛି ଯେ ମୋର ହୃଦୟ ପ୍ରକାଶ କରୁଛି ଯେ ଭଗବାନ କରନ୍ତୁ ମୁଁ ଏଇ ସମାଜ ସେବାରେ ମୁଁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଜୀବନ ନିୟୋଜିତ କରିବି ଏଠାରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ଗଭୀର ପ୍ରଣାମ ଆନ୍ତରିକ କୃତଜ୍ଞତା ଏବଂ ମୋତେ ଶୁଣିଥିବାରୁ ମୋର ବିନମ୍ର ପ୍ରଣାମ ଜଣାଉଛି ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦଙ୍କୁ ଜୟ ଏ ମୋର ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଶେଷରେ ଆଉ ଥରେ ପ୍ରଣାମ ଧନ୍ୟବାଦ ସାର୍ ଆମର ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ଆମ ସଂଯୋଜକ ମହୋଦୟଙ୍କୁ ଯଦି କିରି ପ୍ରଶ୍ନ ଚାଟ୍ ବକ୍ସରେ ଥାଏ ତାହେଲେ ତା ଉପସ୍ଥାପନ କରିବେ ସଦା ସଦାନନ୍ଦ ବାବୁ ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ସାର୍ ଜଣେ ପଚାରିଛନ୍ତି କିଛି ଅନଲାଇନ୍ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟର ୱେବସାଇଟ୍ ଅଛି କି କ'ଣ କହିଲେ କିଛି ଅନଲାଇନ୍ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟର ୱେବସାଇଟ୍ ଅଛି କି ସାର୍ ଅନଲାଇନ୍ରେ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟର ୱେବସାଇଟ୍ ବହୁତ ଅଛି ବହୁତ ଅଛି ବହୁତ ଅଛି ବିଶେଷ ଭାବରେ ଏବେ ଆପଣ ସେଇ ସାଇଟ୍କୁ କଲେ ବିଶେଷ ଭାବରେ ସାହିତ୍ୟ ମାଧୁର୍ଯ୍ୟ କବି ଓ କବିତା ଗୋପବନ୍ଧୁ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦ ପ୍ରତିଲିପି ସାହିତ୍ୟ ପ୍ରତିଲିପି ଏବଂ ଏବେ ସାହିତ୍ୟ ଘର ଆହୁରି ଅନେକ କିଛି ବହୁତ ଅଛି ଏବଂ ବହୁତ କିଛି ଅଛି ତାର ବୋଧହୁଏ 30 ଖଣ୍ଡେ ମାନେ ସଂସ୍ଥା ରହିଛନ୍ତି ଅନଲାଇନ୍ରେ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟ ସମ୍ପର୍କରେ ଆପଣମାନେ ପାଇପାରିବେ ଆଜ୍ଞା ଆଉ ଜଣେ ଭାଇ ପଠାଇଛନ୍ତି ସାହିତ୍ୟ କଣ ଲୋକମାନଙ୍କର କୋରୋନା ପ୍ରତି ଥିବା ମାନସିକତାକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିପାରିବ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ କରିଛି କାହିଁକି ନା ଅତୀତରେ ଯୋଉ ପ୍ଲେଗ୍ ମହାମାରୀ ହେଇଥିଲା ଏବଂ ଯୋଉ ସ୍ପାନିଶ ଫ୍ଲୁ ହେଇଥିଲା ଏବଂ ସେଇ ସମୟରେ ଲେଖକ ମାନେ ରଚନା କରିକିରି ଲୋକମାନଙ୍କ ଭିତରୁ ମାନେ ଯୋଉ ଭୟ ଦୂର କରିପାରିଥିଲେ ଏବେ ମଧ୍ୟ ମୁଁ କହୁଛି ଆମ କରୋନା ସମୟରେ ଯୋଉ ସାହିତ୍ୟ ରଚନା ହେଇଛି ଲୋକମାନେ ତାକୁ ପଢିକି ବହୁ ସଚେତନ ହେଇଛନ୍ତି ଏବଂ ସଚେତନ ହେବାରୁ ବାହାରକୁ ଚାହିଁନାହାନ୍ତି ଏବଂ ସମୟ କଟେଇଛନ୍ତି ସାହିତ୍ୟ ମାଧ୍ୟମରେ ସାହିତ୍ୟ ରସ ସ୍ୱାଦନ କରିଛନ୍ତି ଆସ୍ୱାଦନ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ସାହିତ୍ୟରୁ ବଞ୍ଚିବାର ଖୋରାକ ପାଇଛନ୍ତି ତେଣୁ କରୋନା ସମୟରେ ସାହିତ୍ୟିକ ମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ଆପଣ ପାଖରେ କହିଛି କରୋନା ଯୋଦ୍ଧା ଭଳି ଏମାନେ ଡାକ୍ତରଙ୍କ ଭଳି କାମ କରିଛନ୍ତି ତେଣୁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ କରୋନା ଲୋକମାନଙ୍କୁ ସୁରକ୍ଷା ଦେଇଛି ଏବଂ ଆଗାମୀ ସମୟରେ ଦେବ ମଧ୍ୟ ସାର୍ ଆପଣଙ୍କର ସୃଜନଶୀଳ ଲିଖନରେ ଫୁଟି ଉଠିଥିବା କବିତାଟିକୁ ଜଣେ ଭାଇ ମାଗିଛନ୍ତି ଅନୁରୋଧ କରିଛନ୍ତି ଦେବା ପାଇଁ ହଁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ସେ କବିତା ସବୁକୁ ମୋତେ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ଦେଇଦେଲେ ମୁଁ ପଠେଇଦେବି ଧନ୍ୟବାଦ ପଠେଇଦେବି ଏବଂ ଏବଂ ଗପ ଯୋଡ଼ିଏ ବାହାରିଛି ଏବଂ ଯୋଉ ଗପ ବାହାରିଥିଲା ସମାଜ ରବାର ପୃଷ୍ଠାରେ ଏବଂ ଆଉ ଗୋଟିଏ କବିତା ବାହାରିଥିଲା ଦାଦନର ଅନ୍ତର୍ଦାହ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ପଢିଥିବେ ଏବଂ ଏଇ ନିକଟରେ ବିଶେଷ ଭାବରେ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଗପ ବାହାରିଛି ମାନେ ସେଇଟା ମାନେ ସେଇ ବାହାରେ ବାହାରିଛି ଏବଂ ସେ ବିବରଣୀ ମୁଁ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପରେ ଦେଇପାରିବି ଆଜ୍ଞା ଧନ୍ୟବାଦ ସାର୍ ସେତିକି ପ୍ରଶ୍ନ ଆସିଥିଲା ତିନି ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ଯେଉଁମାନେ ଆମର ଏଇ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ
अंशग्रहण कर डॉक्टर प्रफुल्ल पाणी प्रथम कहवा अनुसार जे यह एक नूतन विषय सार समस्त आम आणवा बास्तव में मुझे अनुभव करुच्ची सारंकर उपस्थापना निश्चय उच्चकोटीर एवं सार आरंभ कर इतिहास प्रथम विश्वयुद्ध पूर्वर मध्य एपर्यंत सारा विश्व जेतोटी महामारी होती एवं महामारी समय साहित्य किभली लोक मन में सचेतनता सृष्टि कर सकारात्मक भाव को आनी से उपस्थापना कर आलबर्ट काविल विश्वकवि रवींद्रनाथ टैगोर प्रेमचंद कमलाकांत त्रिपाठी मोहम्मद अली सूर्यकांत त्रिपाठी एवं विशेषतः फकीर मोहन हईजा समय रेवती गल्प जहाँकि एक कालजयी साहित्य चिरंतन साहित्य बोली ओडिया साहित्य रे धरी ना एवं निश्चित मध्य सार उपस्थापन करवे कवि नूतन कविता सृष्टि कर पारिचंती महामारी समय रे सार कहिचंती सामाजिक गणमाध्यम किभली भाव साहित्यिक मानकर साहित्य को परिप्रकाश करिवारे सहायता होउची प्रतिभा राय विभूत पटनायक गायत्री इति सामंत कैलाश पटनायक दासबेन और प्रभृति बहु लेखक उदाहरण सार लेखारे वक्तव्य उपस्थापन करणिमाधव पाढ़ी अध्यापिका प्रज्ञा पारमिता वरिष्ठ भारतीय प्रशासनिक सेवा अधिकारी प्रदीप कुमार विश्वाल वरिष्ठ भारतीय प्रशासनिक सेवा अधिकारी सिद्धार्थ शंकर स्वाई एम सुंदर भाव लेखक सार उपस्थापन कर आदित्य भारती प्रकाशन कथा करोना लोक साहित्य निश्चित महामारी क्षणस्थायी साहित्य चिरस्थायी यह स्वीकार्य अनेक गुड़े लेखा को सार उपस्थापन कर बहुत भल उपस्थापना सार एवं यह समस्त ग्राह्य गोटे कथा मुझे कही रखी सारे वक्तव्य कहले कि साहित्यिक गोटे करोना योद्धा यह निश्चित कारण वर्तमान परिप्रेक्षी देखा जाऊँगी करोना जो आक्रमण करे करोना आक्रांत हो प्रथम से भयभीत हो जाए भयरे अनेक लोक अति सांघातिक रु सांघातिक परिस्थिति को चली जाए लेखा समाज में बाहर था जे केमती आम भय को जय करवा जोटा आमर देवीलाल मिश्र गोटे लेखा आर्टिकल बाहर था आम जे संपादना मंडली अच्छा रवीन जो आम रेभेन्सा विश्वविद्यालय प्राध्यापक देवीलाल मिश्र से मध्य भय को जय करवा गोटे सुंदर प्रबंध प्रकाश करते मुझे प्रबंधटी की जी देवीलाल सार अच्छा शुणीपे से प्रबंधटी मत बहुत अभिप्रेत कर बहुत मो मन छुआ होता ये समय से लेखा गुड़िक जो मैंने पढ़ुं अरे जहाँ को भाई तो आक्रांत हो किए चली जा किए जीव किए रे कहपर भेंग कहे भेंगुलिल पृथ्वी क्षण क्षण ज्ञान प्रति मुहूर्त बदली चली केतेबेले कहार जीवन चली जीवो से कथा कहीहब ना कि जीवन थिबा पर्यंत सकारात्मक मनोवृत्ति नवा आम के भयभीत होगा ना ये यही प्रेरणा साहित्य दे था सारंकर वक्तव्य रु जो कथा निष्कर्ष बाहर जो साहित्य बंचापी खोराक जोगे थाए खाईपी तो मनीष बंचे कि मनर साहस जोगेपी साहित्य जो चिरस्थायी यह स्वीकार्य तेणु यही परिप्रेक्षी में सारंकर वक्तव्य एवं ये नूतन विषय टी उपस्थापन कले समस्त हृदयग्राही होती मुशा करुच्ची जदिबा आमर संख्या कम अच्छी तेज आमर गोटे आलोचना थिला जे आम प्रति जिलार दुई दुई जन जोगदेवा प्रति जिलार कार्यक्रम से ही परिप्रेक्षी बोध से कार्यकारी हो पार ना तेज जी आम जिलार संगठन से सबल होना मुझे राज्य सभापति और संपादक दृष्टि आकर्षण करने को चाहूँगी विगत दुई तीन मास दुई मस भितर आम संगठन को आगे को नाप जो प्रयास जारी रखिचु से संगठन आम जिले से सुदूर प्रसारी हो पारिना दृढ़ हो पारिना आम प्रयास जारी रखिचु चेष्टा चलु आगामी दिन में निश्चय दृढ़ीकरण हम तार प्रचार प्रसार हम कि करोना काल में साहित्यर जो दृष्टिपात को डॉक्टर प्राणी महाभाग ये दीर्घ समय धरी आलोचना कले समस्त मुझे निश्चय उपादेय होनेक गुड़े लेखक पुरातन लेखक एवं वर्तमान लेखक प्राचीन लेखक से उदाहरण देखते काव्यकृति को उदाहरण मध्यम उपस्थापन कर
सुंदर साहित्य को मध्य से उपस्थापन करेक्षी आम समस्त ग्राह्य हे मु आशा प्रकाश करुच्ची आधिक समय न नहीं मुझे गोटे कथा कहूँ डॉक्टर पाणी महाभाग को आम ढेंकानाल जिला शाखा तरफ अशेष अशेष कृतज्ञता ज्ञापन करुच्ची नमन करुच्ची सार आपण उपस्थापना शैली बहुत भल अच्छी मोर भौणी डॉक्टर पुष्पारथ महा महोदया तांकर सदैव उपस्थित मध्य आम मान को बहुत उत्साहित करुच्ची आ कृपा सिंधु मिश्र झुणमाला मिश्र जो आम आजीवन सदस्य सदस्य अच्छा दंपति बहुत धन्यवाद कृतज्ञता ज्ञापन करुच्ची आमर सदा सार सदानंद राउत से आरंभ रिथे अच्छा बहुत दिन से पुराणा लोक से कथा मत कहते सार आमते एवं दुई मस योगदान कर सदा सारंकर जो धैर्य जो निष्ठा एवं संयोजना शैली को प्रशंसा नक रही पारना यह परिप्रेक्षी आपण मान समस्त जो मैंने कथा ये कार्यक्रम शुणुंत आम तो ओडार तीस जिलार प्रतिदिन एक कार्यक्रम आमर ऐतिह्य संस्कृति परंपरा साहित्य देवा देवी बहुत कथा आम जानवाक पाऊ प्रति जिला को मुत तो जेबे जोग दे बोधे गोटे भी यही पाठचक्र को छाड़ी ना मिस करना जहाँ कहती त्याग करना सब आरंभ शेष जाए मुझे शुणे शेष पर्यंत धैर्य सहित अपेक्षा कै तेनाली कि शिक्षा मिले मत बहुत खुशी लगे और मुझे लिखि रखे किए कौन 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 कौदिन कौन कौन है यहीप्रेक्षी में आपण दीर्घ समय धरी आम मानक एक उपस्थापन कर आमर लोक संसद को आपण उत्साहित करेरणा दे तेणु पुनः पुनः डॉक्टर पाणी महाभाव को अशेष धन्यवाद सह कृतज्ञता ज्ञापन करुच्ची ए संयोजक महाशय को आह्वान करी से आनुष्ठानिक भाव धन्यवाद अर्पण करने आमर सेठी महाभाव को आह्वान करी आमंत्रण करी जय जगन्नाथ। धन्यवाद सर। बर्तमान मुझे पूर्णचंद्र सेठी भाई को अनुरोध करी से धन्यवाद प्रदान करेंगे। धन्यवाद सर। धन्यवाद मत दायित्व अर्पण कर प्रथम स्वामी विवेकानंद लोक संसद ढेंकानाल जिला शाखा एवं राज्य शाखार समस्त कर्मकर्ता मानक श्रद्धेय मानक नमस्कार आलोचक डॉक्टर प्रफुल्ल कुमार पाणी को धन्यवाद ज्ञापन करुच्ची बहुमूल्य देकी उचित समय को आम मान को ज्ञात कराई कारण पेंडामिक रे कोविड समस्त को सुसंपर्क स्थापन करने मार्ग देखते जो युवक मैंने पथभ्रष्ट हरा अतीब शिक्षणप्रद बास्तव में डॉक्टर प्रफुल्ल कुमार सारंकर आलोचना बहुत दिन अपेक्षा थिला एवं भविष्य अपेक्षा हाब तेणु जपर व्याख्या मानव समाज पर प्रत्येक व्यक्ति हृदय स्पर्श अटे जपरिक से अंधार रु आलोक आड़ को आमको मार्ग देखाई सभापति पंडित विपिन बिहारी शतपथी जे कि डॉक्टर सारंकर प्रफुल्ल सारंकर परिचय उत्तम भाव उपस्थापन करोजक श्री सदानंद सार समस्त कर्मकर्ता मान सहित जोड़ी रही थी धन्यवाद ज्ञापन करुच्ची महोदय शुभश्री महाराणा धन्यवाद ज्ञापन करुच्ची पुनर्वार समस्त विज्ञ कर्मकर्ता मान को आउ थे ज्ञापन करुच्ची धन्यवाद सर। धन्यवाद सर। बर्तमान शुभश्री भाई अनुरोध करी शांति पाठ कर हरि ओ दौशांति अंतरिक्ष शांति पृथ्वी शांति आप शांति औषधय शांति वनस्पतय शांति विश्व देव शांति ब्रह्मा शांति सर्व शांति शांतिरेव शांति श्यामा शांति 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 असुतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतम गमय हरि ओम सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विन वधीतमस्तु मा विद्विषावहै ओम शांति शांति शांति। धन्यवाद प्रणाम।
धन्यवाद सुभाष मैडम। बर्तमान आज सर मुझे अनुरोध करी से सभा सांग करेंगे अजय जगन्नाथ तेब एवं शुभश्री महाराणा पूर्णचंद्र सेठी सदानंद राउत अशेष धन्यवाद ज्ञापन करुच्ची मो तरफ आम समय को गुरुत्व दे आसीचु समय जदि आठटा पंदर रखा जावल समय स्थले जो कथा बढ़ी थाए से पंदर मिनट निम स्थिरीकृत हो तेज आम यथासमय आमर ठीक समय कार्यक्रम को आम सारीचे तेणु ए अवसर में आमर स्वामी विवेकानंद संसद राज्य सभापति बन्य राज्य सभापति बरेण्य राज्य संपादक निकटे से आमको ये अवसर दे आम से निकट में कृतज्ञ एवं से आमको ये सुजोग दे पुनः पुनः तुम्हें विनम्र प्रणति ढाई ये कार्यक्रम परिसमाप्ति घोषणा करुच्ची जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ। सर जड़े हाथ टेकिले दिवाकर सारे सर गोटे कथा आसे सर पर दिवाकर सारे आम हाथ टेकी से कौन पचारे चाहते आम आम समय अच्छी ना आम कथा टे शुणा हाँ सर कहतु हरिओम सर जय कहु सर हाँ सर कहतु सुंदरगढ़ रे किए सभ्य अच्छा लोक संसद र सुंदरगढ़ आज्ञा सेटा मु आज्ञा कहि परिबनि आमे राज्य संपादक ठो जानि परिबा ओ ठीक अछि आज्ञा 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 मु ढेंकानाल विषय रे किछि कहि परे सुंदरगढ़ विषय रे कहि परिबनि सर क्षमा करिबे आज्ञा धन्यवाद आज्ञा जय जन्म जय जन्म जय जन्म आउ कि कोन कहियो गोविंद भाई कोन कहिबे कहउछन्ति कि बंद कर ओहो ये क्लोज हो गया डॉर।